पर औषधि विभाग की टीम की रेड। छापे वाली एजेंसी ने की थी जहरीली सिरप की सप्लाई। जबलपुर की एजेंसी ने चेन्नई से मंगवाया था सिरप। आपको बता दें कि जबलपुर की ये जो जानकारी मिल रही है, जबलपुर में छापेमारी पड़ी है और जबलपुर की कटारिया फार्मास्यूटिकल्स डिस्ट्रीब्यूटर ने छिंदवाड़ा में कफ सिरप सप्लाई किए थे। इसी कफ सिरप पीने के बाद बच्चे बीमार हुए थे। मुनाफे ने मासूमों को मार डाला। मौत नहीं, हत्या। देखिए, दवाई में ही जहर है, दवाई में ही जहर है और ये वो दवा है जिसने मासूमों की जिंदगी को छीन लिया।